हेलो माय यूट्यूब फैमिली, होप सो आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ सोया चंक्स, और जो मैंने बॉईल कर लिए पहले ऑयल डाल लिया है। उसके बाद मैं स्टार्ट करती हूँ अपना हींग से और लहसुन से, जो मैं सबसे पहला तड़का लगाती हूँ। उसे ब्राउन करने के बाद मैं जीरा डाल देती हूँ। प्याज को अच्छे से ब्राउन करने के बाद मैं टमाटर डालूँगी और सारे ही मसाले डाल दूँगी, जिसमें सबसे अच्छा मसाला है किचन किंग। MDH का किचन किंग मैं यूज़ करती हूँ। टेस्ट को इन्हेंस कर देता है पाव। उसके बाद मैंने अपना सोया चंक्स को भी अच्छे से ब्राउन कर लिया है, बहुत अच्छे से। और उसके बाद मैंने अपने आलू वालू कट करके पहले से ही रखे थे। अब आलू और सोया चंक्स को अच्छे से मिला देंगे, और मिलाने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद हम लोग उसको सीटी आने देंगे। कम से कम 2 या 3 सीटी में तो हो जाता है मेरा, डिपेंड करता है। और मेरा खाना रेडी, रोटी के साथ विद रायता। ये